दोस्तों, ये भाई साहब एक वीडियो देखते हैं जिसमें कि एक आदमी अपने हाथ पर इशारे से वार करता है और यह बार बार बच जाता है। फिर क्या था, फिर भाई को भी इस आदमी की तरह वीडियो बनाने की चुल मचती है, तो यह भाई भी उंगली रख के कुल्हाड़ी लेकर वीडियो बनाने लगते हैं। पर आगे क्या हुआ, वह देखकर तो मोदी जी भी हैरान हो गए थे। पर आगे देखने से पहले आपको बाइक पसंद है या कार? जिस भाई को बाइक पसंद है वह लाइक करो, और जिस भाई को कार पसंद है और सब्सक्राइब करो, और जिसको दोनों ही पसंद है वह कमेंट में बताओ। तो चलो आगे देखते हैं। खत्म।